सो हेलो गाइस, वेलकम बैक टू द ब्रांड न्यू ब्लॉग। तो गाइस आज का ब्लॉग हम स्टार्ट कर रहे हैं दिल्ली से। और हम जा रहे हैं एक छोटी सी राइड मारने के लिए अपनी बाइक को लेकर। पत्थर ही बहुत हैं कि इस गली में तो अल्ट वाले भैया साइड दे दो। ये क्या कर, ये कुछ भी करता रहता है, इसका जो मन करता है वो कर देता है। कभी किसी को लात मार रहा है, कभी किसी को लात मार रहा है। भैया साइड दे दो। मिल गई साइड मिल गई। लेट है रहा तो अब लेते हैं यहाँ से टर्न। वो देखो कुत्ता, कुत्ता तो मिल चुका है गाइस, खतरा हो गया अभी। देखना कैसे काटने के लिए तैयार है पूरा है तेरी। ये ले, अभी भी देख रहे हैं वहां से। मैं यहाँ से भाग जाता हूँ, वो आ सकते हैं क्योंकि अभी वो देख रहा था नीचे से। वैसे मैं पहुंच चुका हूँ घर पे, और मैंने सोचा यहाँ पे लिखेंगे अपने चैनल का सारा सामान, तो कल लिखा लेंगे। अब ऐसे कुछ चाहिए पर ये आएगा भी ये तो वैसे जैसे कि आपको पता है इसकी आइडल सेट नहीं हो रही है, तो उसका रीज़न है ये क्रैक्स। ये क्रैक्स का भी हम करेंगे बंद, रात को लगाएंगे इधर एमसीएल, क्योंकि ये पार्ट अभी मिलता नहीं है इतनी आसानी से। इसको मंगवाया मैंने पर थोड़ा टाइम लगेगा आने के लिए, तो इसको करेंगे रात को हम रिपेयर। तो इसको देखना अब, तो इसको करेंगे हम रात को रिपेयर। जैसे कि आपको पता है सभी एक्सपेरिमेंट करते हैं, आज हम भी एक्सपेरिमेंट करने वाले हैं इससे, और ये लाइटर से हम जलाएंगे आग।
गाइस इधर कपड़ा फंसा देते हैं, कोई कुछ घुसा न दे। तो गाइस मैं फाइनली इसका मैनीफोल्ड लेके आ गया हूँ। तो ये मैंने खुद से निकाल लिया क्योंकि मेरे को भी थोड़ा बहुत करने आ जाता है इनका, पर तो खुद से लगा के देखें क्योंकि मुझे थोड़ा बहुत पता है इनका। तो देखते हैं अभी। तो गाइस इसको ना मैं लगा रहा हूँ। ये मैंने कंसील की डब्बी रखी है और ये इसको मैंने थोड़ी थोड़ी लगा दी है नीचे पूरी एकदम से, एक भी गैप नहीं छोड़ा। अभी इस साइड लगानी चाहिए थोड़ी सी। और फिर इसके बाद हम इसको लगाएंगे ये, इससे वो पाइपों वगैरह की वो फिक्स करते हैं ना, इससे लीकेज नहीं आता। फिर ये लगाएंगे इसके एम सील के बाद। एम सील के ऊपर हम लगाएंगे फैब्रिक, इसके अंदर भी लगाइए। फिर उसके बाद लगाएंगे ये, और उसके बाद लगाएंगे ये ब्लैक टेप बिजली वाली, ये प्लास्टिक जैसे होती है, ये खींच खींच के रखती है और इससे एयर टाइट हो जाता है। और अभी हम करते हैं इसको रिपेयर। तो ऐसे ये चेक कर लो इसकी कंप्लीट कंडीशन। टेपिंग वगैरह करके इसको हीट भी दी है मैंने, टेप सेट हो जाए पूरी तरह। मुझे लग रहा है कि ये ठीक हो गया है। अब मैं इसके ऊपर लगाता हूँ ये जॉइंट वगैरह पे, यहाँ पे जो इसके जॉइंट है यहाँ पे लगाऊंगा फैब्रिक।